الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأوفوا الكيل إذا كنتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا. سورة بني إسرائيل کی آیت نمبر 35 اور جب ناپ کر دو تو پورا دو اور ترازو سیدھی ہو وزن کرتے وقت ذالک کا خیر و آسان و تاویلا یہی خیر ہے اسی میں بھلائی ہے اور یہی بیلنس یا سب سے اچھی یا بہتر تعبیر ہے یا انٹرپریٹیشن پورے بنی اسرائیل 17ویں سورت چل رہی ہے اس میں پچھلی کافی دور سے آیات سے جو بیان اس وقت چل رہا تھا جس کے درمیان میں یہ آئے تھے اور آگے چند آئے تھے اور ہیں آیت نمبر 39 تک ان میں معاشرہ یا سماج کن چیزوں سے صحت مند رہتا ہے ہیلدی رہتا ہے اور وہ کیا چیزیں ہیں جس کا خیال رکھنا چاہیے ورنہ وہ بکھر جائے گا. تو یہ صحت مند سماج ایک ہیلدی سوسائٹی انسانوں کی اس میں جن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے اس کا بیان چلا رہا ہے اور اس کے آخر کا حصہ ہے. تو اس لیے یہ ضروری ہے کہ میں مختصر وہ پہلے کی چیزیں بیان کر دوں جو چل رہی ہیں. بات شروع ہوئی یہاں سے کہ ایک اللہ کے قانون سپریم ہو انہیں کی پابندی کرنا یہ بندگی کا مطلب ہے. یہاں سے بات شروع ہوئی اور اس کے بعد سب سے پہلا حق تمہارے والدین کا ہے. انہوں نے جب تمہاری ضرورتیں تھیں تم اپنے پاؤں پر کھڑے نہیں ہو سکتے تھے تو انہوں نے تمہیں کھڑا کیا. تو جب ایسی عمر کو پہنچے کہ وہ خود اپنے آپ کا خیال نہیں رکھ سکتے اور سپورٹ نہیں کر سکتے تو تمہیں ان کو کھڑا کرنا ہے. اور جیسے انہوں نے خوش دلی سے کرنا ہے خالی خوش دلی سے نہیں ایسے کرنا ہے کہ وہ بھی سیٹسفائیڈ ہے انہیں احساسوں کا خیال رکھا جا رہا ہے. اس کے بعد پھر دوسروں کے حقوق ہیں جو قرابتدار ہیں رشتوں میں قریبی ہیں جو ضرورت مند ہیں جن کی زندگی میں ٹھہراؤ آ گیا ہے جو باہر سے وقتی طور پر تمہارے علاقے میں آئے ہوئے ہیں ان سب کا خیال رکھنا ضروری ہے. پھر یہ سمجھایا کہ خرچ کرنے کی تو تاکید کی جا رہی ہے لیکن اس میں بیلنس اور اعتدال رکھنا نہ تو اپنے ہاتھ کو کھینچو اور نہ ایسا ہو کہ تم خود فقیر اور محتاج ہو کر ضرورت مند ہو کر بیٹھ جاؤ اور سب کچھ لٹا دو. یہ بیلنس اور یہ توازن تمہارے خرچ میں رہنا چاہیے. خرچ کی وجہ سے تنگی کی وجہ سے کبھی یہ ذہن میں نہیں آئے کہ اپنی اولادوں کو قتل کر دو جو موجود ہے وہ یا جو ہونے والی ہے وہ ان کا قتل اپنی اکانومی کی وجہ سے مت کرنا. اکانومی کا تعلق اس سے نہیں ہے کہ بچے زیادہ پیدا ہوں گے تو اس سے معیشت یا اکانومی کمزور ہو جائے گی. اور بدکاری کے آس پاس بھی مت بھٹکنا. قتل کسی کو نہ کرنا اس کے لیے جس کو ظلم کے ساتھ میں کچھ قتل کیا جائے کچھ قتل ضروری ہے جو
अगर कोई फसादी है या उसने कत्ल किया है, लेकिन उसके अलावा किसी रीजन से किसी को कत्ल न किया जाए। और अल्लाह ने वो कानून बनाए हैं और सोसाइटी के अंदर जो कानून बनाया गया है उसमें ये क्लॉजेज रखी है, ये दफा रखी है कि फिर मुजरिम को सख्त सजाएं दी जाए, उसका पीछा किया जाए। यतीमों का ख्याल रखना और उनके माल को उस वक्त तक निगरानी करना, ऐसे मिलाकर अपने माल में रखा जाए, उनके मालों की निगरानी उस वक्त तक करना जब तक वो खुद उसकी निगरानी करने के काबिल ना हो जाए। उसके बाद भी ये हिदायतें, ये सारी वो चीजें जिससे एक समाज बाकी रहता है वरना बिखर जाता है। तो किसी को नाप कर दो तो पूरा गोर रातों की डंडी सीधी रहे। अल्फाज को इस्तेमाल हुए हैं जो हर दौर के लिए, लेकिन मफहूम सिर्फ तराजू नहीं है। तराजू जो पहले हुआ करती थी जिसमें डंडी होती थी, मतलब यह है कि जब किसी को कुछ दो तो जो उसका हक है उसके मुताबिक माल कोई लेने आया, तराजू की डंडी सीधी नहीं है का मतलब यह कि उसने जितने पैसे दिए उतने का माल नहीं पहुंचा। अल्फाज का मफहूम बहुत आगे तक है कि तुम सोसाइटी के अंदर ऐसा ना हो चुराकर छुपाकर या अरल ऐलान दोनों तरीके से, या अरल ऐलान दोनों तरीके से किसी शक्ल में भी ऐसा ना हो कि जिसका जो हक है उस हक को मार लो, चाहे पैसे दिए गए तो उस पैसे भर का माल पूरा मिले, और अगर कोई मेहनत की है तो उस मेहनत भर का मुआवजा पूरा मिले। ये बहुत बड़ा, ये अल्फाज ऐसे हैं कि जिससे महसूस होता है खाली ये सौदा देने की बात हो रही है, ये बिजनेस की बात भी है, कारोबारी लेन देन की बात भी है, ये इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन माशी इस्तेहसाल की बात भी है, आर्थिक शोषण, और इसमें दोनों चीजें शामिल, चोरी करके छुपा के कम दिया या वो दो जबरदस्ती से कम दिया। इंसाफ ये है कि जिसने जिसका जितना हक है उसने कुछ पैसे दिए या उसने कुछ मेहनत की उसे उसका पूरा पूरा मुआवजा मिल जाए। हमारे यहां लोगों को मसलन कहीं मुल्कों में होता है, बड़ी बड़ी कंपनी होती है, किसी चीज का कॉन्ट्रैक्ट ले लिया, कोई खास हुकूम ले लिए। अफ्रीका के में एक मुल्क के अंदर एक ही कंपनी को इख्तियार दे दिया, लोग पहले करते थे वहां दलदली इलाके के अंदर गन्ना बोते थे, एक ही कंपनी को इख्तियार दे दिया कि ये तुम्हारे जरिए होगा, हुकूमत ने दे दिया। अब वो जितने वहां पर बनने वाले थे जो दलदली इलाका थे, किसी की जमीन नहीं, फ्री जमीन भी कर रहे थे अपना, वो खत्म हो गए। उसके बाद उन्होंने अपना कारोबार किया पूरे मुल्क के अंदर और दूसरों से भी, दूसरे किसानों से भी, जहां जहां हम कुछ और अपनी जमीनों में करते थे वो भी उन्होंने खरीदना शुरू किया। वो अकेले सप्लायर बन गए। जब कोई अकेला सप्लायर बन जाता है तो वो मोनोपोली हो जाती है। अब ये तय नहीं किया जा सकता कि उनका हक कितना था जब बाकी लोग लेबर की तरह काम करने लगे, उनको जितना लेना है उतना लेना है और कोई काम नहीं है उनके पास।
इस्लाम ने फ्री ट्रेड का सिस्टम रखा है, इकोनॉमी खुद अपने आप को बैलेंस कर लेगी, सिर्फ होर्डिंग को मना किया, जमाखोरी को जो मना किया वो सिर्फ एसेंशियल कमोडिटीज, जिनसे इंसान, जो इंसानों की रोज की जरूरतें हैं, चकल्ला है एसेंशियल कमोडिटी, उसके अलावा ये आधार छोड़ दिया कि अपनी कमोडिटी के कोई कितने पैसे रखता है, महंगा बेचना चाहता है महंगा बेच ले, स्टॉक करना चाहता है स्टॉक कर ले, एसेंशियल कमोडिटीज का नहीं होगा, जो लोगों की रोजाना की जरूरत की चीजें वो स्टॉक कर लेगा, दूसरे बेचे उसका माल खराब होगा या पैसे इतने दिनों को ब्लॉक होंगे, कोई दुकानदार महंगा सौदा बेचेगा तो दूसरे दुकानदार अगर क्वालिटी बराबर है ये महंगा दे रहा है तो उसकी दुकान नहीं चलेगी, तो इकोनॉमी ऐसे खुद बैलेंस करती है अपने आप को, बशर्ते के मसरूई तौर पर ऐसा ना कर दिया जाए कि मोनोपोली दे दी जाए किसी को, इनके अलावा कोई नहीं बेचेगा सिर्फ यही बेचेंगे, तो फिर वहां जुल्म होता है और जो पैसे उन्होंने लेबर के मुकर्रर किए उसमें ये तय नहीं किया जा सकता कि ये उनकी मेहनत का सही हक था या नहीं था, मजबूर है। अगर वो ट्रेड आम होती तो फिर वो जुल्म इस दर्जे का नहीं कर सकते। तो दुनिया में जगह जगह बड़े पैमाने पर इस क्षेत्र में जुल्म हुए, तो ये अल्फाज खाली तराजू के लिए नहीं है, जिसकी जितनी मेहनत हो उसको उसका हक मिल जाना चाहिए, जो जितना सरमाया लगाया उसको उसका पूरा मुआवजा बदला मिल जाना चाहिए। आप 100 रुपए मार्केट लेकर गए तो आपको 70 रुपए की चीज ना मिले, चाहे बेमानी से चाहे बहुत जबरदस्ती से। ये सारी प्रैक्टिस जो है ये सोसाइटी और माशरे को तबाह कर देती है अगर पड़ जाए, और इसकी वजह से कौमें तबाह हुई है। अगर शुएब अलैहिस्सलाम की कौम का अज़ाब इसी वजह से आया था कि कारोबारी बेमानियां करने लगे, तो वहां अल्फाज यही है, लेकिन उसका ये मतलब नहीं कि वो तराजू की डंडी मारने लगे थे। तो अल्फाज कुरान में इस्तेमाल किया उनका इतलाफ बहुत दूर तक होता है पूरी इकॉनमी में, जिसका जो हक है वो उसको पूरा दे, वो तल्फियां ना हो, आर्थिक शोषण नहीं। जब ये होगा तो फिर तबाही आए। उसके बाद फरमाया ज़ालिका ख़ैरुन व अहसनु तावीला, यही खैर है इसी के अंदर भलाई है। ये खैर लफ्ज है, देखिए हमारे उर्दू में बोला जाता है इसी से बना इख्तियार, इसी मादे से, और खियार खियार और खियर के अंदर ये इस मादे में ये माने शामिल है, चॉइस और इख्तियार। भला वही होता है जहां जोर जबरदस्ती नहीं होती, इख्तियार भी होता है, भलाई वही होती है। मादे के जो और अल्फाज होते हैं उनका मफहूम शामिल रहता है, खैर भलाई होती वो है जिसमें जबरदस्ती हो, और यही बेहतर तावील है। पहले तो ये चंद जगह और देख लेते, अगर शुएब अलैहिस्सलाम की कौम भी कारोबार में बेईमानियां करने लगी थी बड़े पैमाने पर, और उसकी वजह से लोगों को उनके हक नहीं मिल रहे थे, उन्होंने कहा कि आप उनके लेवल मीनान वही अल्फाज में जो पड़ते तब कैल तोलने की चीजें, मीनान नापने की चीजें, तोलने की चीजें और कैल नापने की चीजें, नाप और तौल, जैसे कपड़ा आपने नापा और सब्जी दी जो तौली, इनको औफू पूरा पूरा दे देना। उसके साथ अखबार में बना था खसुन नास, लोगों को घाटा नहीं होना चाहिए, कुछ लोगों को प्रॉफिट हो दूसरों को घाटा ना हो, ये साथ में चल रही है बात, तो ये खाली तराजू की डंडी की बात नहीं,
ऐसा नहीं हो कि कुछ लोगों के हाथ में पैसा पहुंच रहा हो और बाकी लोग घाटा उठा रहे हो, पैसा लेने के बाद भी या मेहनत करने के बाद लोगों को घाटा ना हो। भला नाता शिया उनकी चीजों में उन्हें घाटा नहीं होने लगे। बिजनेस मोनोपोलीज जो हो जाती है जिसमें एक या चंद लोगों के हाथ में सब कुछ पहुंच जाता है, वही मार्केट के रेट तय करते हैं, बाकी को मानना पड़ जाता है, ये सब उसके अंदर आती है। वो फ्री इकोनॉमी नहीं रहती, उसमें लोगों को घाटा होने लगता है, जमीन में फसाद का मुझे बनता है। एक मरतबा जब इस्लाह हो जाए तो जमीन में फसाद मत फैला, और फसाद कहते हैं तवाजुन बिगड़ने, संतुलन बिगड़ जाने को फसाद कहते हैं कुरान की तबार। ये हकीमों ने भी लोग इस्तेमाल किया, मेदे में फसाद हो गया, खून में फसाद हो गया। लव हकीम और हिकमत ये भी सब इस्तेलाह यहीं से है, वो फसाद भी यहीं से है। कुरान जिस रेशियो और जिस तनातुब में खून में जो चीजें जो होनी चाहिए, जो अनासर होने चाहिए, जो वो बदल जाए वो बिगड़ जाए, तो खून में फसाद। बैलेंस का बिगड़ना, तवाजुन का बिगड़ना फसाद होता है। एक बार बैलेंस कायम हो गया उसके बाद फसाद बहुत बुरी चीज है, वो उसको बिगड़ा हुआ है उसे सही रास्ते पर लाना बड़ा मुश्किल काम होता है। आ गया उसके बाद अब बिगड़ने मत देना। ये इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन की बात थी पूरी, ये खाली तनातों की डंडी सीधी रखने की बात नहीं थी, और उसकी वजह से वो माशरा तबाह हो गया और उसको ऊपर फिर अल्लाह का अज़ाब आया। तो शेख अल इस्लाम वही बात यहां सूरह बनी इसराइल में कही गई थी, मैंने ईशा इस वजह से ये निकाला यहां पर कि आपको ये अंदाजा हो जाए कि आगे ये कहा कि लोगों को उनकी अशिया में घाटा ना होने लगे और ये जमीन में फसाद ना फैलने लगे। ये फिर इसके जो ये अल्फाज थे गालिया खैरो आफानो ताबीला, इसके ताबील लफ्ज जो है उसके बारे में फिर समझ लिए। कुरान में देखिए ये लफ्ज यहां इस्तेमाल हुआ सूरह यूसुफ में, लफ्ज ताबील आयत ना गालिया खैरो आफानो ताबीला, इसी में खैर है, यही ज्यादा बैलेंस जो मुतवादन और बेहतर ताबील है। सूरह यूसुफ के अंदर शाह ने ख्वाब देखा, अपने दरबारियों से पूछा कि इस ख्वाब की ताबीर बताओ, तो उन्होंने कहा परेशान ख्वाब, वमा नामु बिताबील अहलाम बिआलिमी, ये ऐसे मुंतशिर ख्वाबों की ताबीर हम नहीं जानते। लफ्ज ताबीर, ताबीर को हमने तर्जुमा कर लिया, ख्वाबों की ताबीरें होती है। कुरान ने ख्वाब के लिए ताबीर लफ्ज इस्तेमाल किया, खाब का जो मफहूम बयान उसके लिए ताबीर नहीं आया, ताबील आया। इसी में दूसरी जगह भी हजरत यूसुफ अलैहि सलाम ऐसे खाब के बारे में पूछ जाए तो मैंने उन्होंने कहा कि मैं अल्लाह ने मुझे सिखाई है ताबील, मैं बता दूं ताबील देख कुछ रहे हैं मतलब कुछ और है, जिसे हम अपने यहां ताबीर कहते हैं। जो चीज देख रहे हैं लिटरल लफ्जी मालूम है वैसा ही मतलब नहीं, इससे कुछ मफहूम निकल रहा है, यानी सामने के हालात कुछ और हैं और नतीजे के तौर पर कुछ और आने वाला है। इसकी गहराई में अगर गौर करें अंजाम जो कुछ आएगा वो नजर पर नहीं, नजर नहीं आ रहा इसको देखकर आम लोग, इसे ताबील कहते हैं। ताबील एक और जगह देखिए, आइए सूरह काफ की आयत, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की इल्मी तरबियत के लिए अल्लाह ने अपने एक बंदे को भेजा, उन्होंने कहा कि मेरे साथ रहने की शर्त यह है कि सवाल नहीं करोगे। अब तीन मौकों पर उनसे सब्र नहीं हुआ, एक बार सब्र नहीं हुआ उन्होंने सवाल कर बैठे, तो उन्होंने कहा कि देखो मैंने तुमसे कहा था कि किसी बात पर सवाल नहीं करोगे, माफी मांग के मैं बर्दाश्त नहीं कर सका, गलती हो गई। दोबारा फिर ऐसा हुआ, फिर उन्होंने कहा कि अब माफ कर दीजिए,
अब आइंदा हो तो फिर माफ न कीजिएगा, लेकिन एक बार और माफ कर दीजिए, मैं सवाल नहीं करूंगा। और तीसरी मरतबा फिर जब उनसे बर्दाश्त नहीं हुआ, उन्होंने टोका किसी जो वाकया पेश आया उस पर, तो फिर फाइनली उन्होंने कहा कि अब हम हमारे तुम्हारे जुदा होने का वक्त आ गया। बात पूरी होगी मालम कसते सौरा। अब मैं तामील तुम्हें उसकी बताऊंगा उन चीजों की जिन पर तुम सब्र नहीं कर सके। अब ये ख्वाब नहीं, ये कुछ और, ये कोई और जहां है, यहां की बात है। असल में तो जागते का ऐसे आम हालात भी नहीं है, मिशन है जहां नबी को तरबियत दी गई उन चीजों की जो सामने से पेश आते हैं उसके गहराई में आगे क्या है, सामने से जो वाकयात आ रहे उनके पीछे असबाब क्या है और इससे अल्लाह की मशीयतें कैसे आगे रुनुमा होती है। बहरहाल वहां पे लफ्ज तावील आई के वाकया कोई पेश आ रहा है जिससे जो नतीजे निकलेंगे आइंदा जो कुछ पेश आएगा वो नहीं इल्म में है। फिर उनका मैं तुम्हें बता दू जिन चीजों पर तुम सब्र नहीं कर सके, यहां जो कुछ हुआ था इसका अंजाम नतीजे के तौर पर आखिर में क्या पेश आने वाला है। यहां लफ्ज तावील इस्तेमाल, ये फिर मैं दोबारा वापस आ रहा हूं आयत पर, असल आयत पर। दालिका खैरुन वाहसन तावील, इसी में खैर है और यही बेहतर तावील है, यही ज्यादा मुतवाजन हसन ऐसा भी है जिसका माता हुस्न है। उन चीजों में होता है जो मुतवादिन होती है, जो प्रोपोर्शनेट होती है, संतुलित होती है। रंग खाके के अंदर रह जाए तो तवाजुन नहीं आया, खाके के बाहर निकल जाए तो खूबसूरत नहीं बचा। इसी में खैर है और यही सबसे मुतवादिन और सबसे बेहतर, इसलिए फिर उसे अच्छा कहते हैं, अच्छा खूबसूरत होते ही वही। अब ये जो कुछ तुम करोगे इसके नतायज निकलेंगे, इस वक्त जो कुछ तुमने माशरे के अंदर बदहाली नहीं होनी थी बेईमानियां करके और दूसरों का शोषण और एक्सप्लॉयटेशन न करके जो अगर नहीं करोगे तो इससे जो सेहतमंद माशरा पैदा होगा यही बेहतर तावील है कि अंजाम नतीजा इसका बेहतर निकलेगा। इस वक्त सामने से तुम्हें नहीं महसूस हो रहा और ये नहीं होगा तो तुम्हें इस वक्त सामने से नहीं मालूम लेकिन तबाही आ जाएगी। तावील लफ्ज वहां पर इस्तेमाल होता है और देखिए बिल्कुल इतने ही सारे के सारे यही फिकरा पूरा दालिका खैरुन वाहसन तावील कुरान में एक जगह और इस्तेमाल होता है सूरह निसा आयत 59 या अय्युहल लज़ीना आमनू अतीउल्लाह वअतीउर रसूल वअूलिल अम्र मिनकुम। ईमान वालों अल्लाह की इताअत करना, अल्लाह के रसूल की और तुम में जो उलुल अम्र है किसी मामले का फैसला, ये हुक्म नहीं है, बहुत से लोग खाली हुक्म कर देते हैं किसी मसले, जिस मामले में जो फैसला करने का ज्यादा है उस मामले का वो उलुल अम्र है। फिक्र के उलुल अम्र थे हजरत इमाम हनीफा, इमाम शाफी, इमाम मालिक, इमाम अहमद बिन हंबल और इमाम जाफर सादिक, ये फिक्र के उलुल अम्र थे। इंतजामी मामला के उलुल अम्र और होते, आपके अगर हार्ट में पेन हो तो उलुल अम्र जो है वो कार्डियोलॉजिस्ट होता है, उसमें फिक्र का माहिर नहीं बताएगा, मशवरा उस हुक्म उसका मान। जिस मामले में जो फैसला करने का ज्यादा अहम वही साहब अम होता है और वही हुक्म देने का अहम होता है उस मामले में, जो हुक्म दे फिर उसकी पाबंदी करनी। अपने में से उलुल अम्र की भी इताअत कर नाफा इंकलाब है तुम फिर शैन और कदर, किसी मामले में उलुल अम्र के अल्लाह और रसूल के मामले में तो नहीं होगा, तनाजा हो जाए फरुद्दू बिललाह और रसूल तो उसे अल्लाह और रसूल की तरफ वापस रेफर करना, उलुल अम्र को वहां छोड़ना होगा, आपने ड्रॉप कर दिया। इसके बाद फरमाया कि कुंतुम तुमिना बिललाह वल यौम अल आखिर, ये करना होगा अगर ईमान है तुम्हारा, अल्लाह पर ईमान रखते हो, यौम अल आखिर पर ईमान रखते हो तो तरीका यही कर इख्तियार करना होगा। फिर ये अल्फाज आए थे जो सूरह बनी इसराइल के इसका दर्स चल रहा है, ज़ालिका खैरुन वअहसन तावीला, यही खैर है, इसी के अंदर यही खैर है और यही एहसन तावील है, यानी अंजाम और रिजल्ट जो आगे निकलेंगे वरना तबाही आ जाएगी फिरके बन गए ये नहीं होने की वजह से। आपस में शदीद इख्तलाफात उम्मत में हो गए, तफरका हो गया ये नहीं होने की वजह से।
इस वक्त तुम्हें नहीं महसूस हो रहा है, इस वक्त की लॉजिक कुछ और महसूस हो रही है, ये नहीं करोगे तो तबाही आ जाएगी। यही खैर है और यही बेटर इंटरप्रिटेशन है कि आगे नतीजा जो निकलेगा वो इसका बेहतर निकलेगा, और इस वक्त जो कुछ नजर आ रहा है वो उससे अंदाजा नहीं हो रहा कि आगे क्या, इसके गहराई में क्या है और आगे नतीजा क्या निकलेगा। ये अल्फाज के लिए इस्तेमाल होते हैं यहाँ पर। ये पूरा फकरा वहां पर आया कि लोगों का एक्सप्लॉयटेशन मत करना, इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन मत करना, जितनी मेहनत हो उसका सिला पूरा दे देना, जितने पैसे हो उसका सिला पूरा दे देना, मोनोपोलाइज बिजनेस मोनोपोली नहीं हो, इसी में खैर है और यही बेहतर तामीन है। यानी अंजाम जो पेश आएगा अभी नहीं महसूस हो रहा लेकिन तबाही आ जाएगी अगर ये नहीं किया। उसके बाद फिर फरमाया वो आय 35 थी आय 36 बता तब मैंने माल ऐसा लगा कि इल्म उन चीजों के पीछे मत ठहरना, मत पड़ जाना जिनका तुम्हें इल्म नहीं है, पीछे उनके मत पड़ जाना। इससे छोटे दर्जे की बात है, उससे इसको और ज्यादा ताकीदन कहा है, थोड़े से हल्के अंदाज में कहा था सूर्य हंजरात के अंदर। वला तजस्सुस, तुम्हें जासूसी नहीं करनी, तो हमें नहीं रहना, कमियों को लोगों में कमियां होती हैं उनके पीछे पड़ना है कि कमियां कुरेद करना है, हर एक में होती है, सेहतमंद माशरे की चीज खिलाफ है। ये उससे और एम्फेसाइज करके वो बात कही, ये भी कहा था वहां इस तरह को कसीरा मेरा फन, गुमान करने से लोग अंदाजे लगाने से बचना, ज्यादा ये आदत नहीं पड़ जाए कसीरा मेरा फन, ये बहुत ज्यादा गुमान करने से बचना, इतना बाधा फन देख और उसमें जा, इसलिए कि बहुत से गुमान गुनाह बन जाते हैं अंदाजे जो लोगों के बारे में लगाए, सही इल्म नहीं है। कुरान शरीफ की जगह जगह का जन जो है वो इल्म की बराबरी नहीं कर सकता, हक की बराबरी नहीं कर सकता, जो अंदाजे गुमान लोगों के बारे में ये माशरे को तबाह कर देते हैं। सिलसिला वहां से ही चला रहा है, ये 7-8 आए थे सुनिश्चित माशरा या सोसाइटी किन चीजों से तबाह हो जाए, उसमें ये भी है कि तुम्हें पूरी पूरा मालूम नहीं है और तुमने अंदाजे लगाए हो, तो जिन चीजों के बारे में मालूम नहीं हो पहले इल्म हासिल करो, पहले पूरी वाकफियत पूरी मालूम हो, उसके बगैर किसी के पीछे ना पड़ो। और फिर बहुत अहम बात है आगे मसूला, बहुत सी फैकल्टीज बहुत सी चीजें हैं तुम्हारे जिस्म के अंदर, बहुत से आता है जिनसे काम लेते हो और बहुत सी सलाहियतें हैं, और आपने इन तीन का नाम दिया था उनमें से, इनका तुमसे सवाल किया जाए, हाथ पांव भी बुराई करते हैं अच्छाई भी करते हैं, अच्छाई की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन वो जिसका इनको ऑर्डर मिलता है, ये तीन सलाहियतें वो हैं जिनका ताल्लुक हिदायत से, हिदायत का दरिया सुनना, हिदायत का दरिया मार्गदर्शन का देखना, और मार्गदर्शन और गाइडेंस का दरिया है वो आज अकुल का इस्तेमाल करना। इसे फौर लफ्ज को भी पहले मैं समझा दूं फिर हम आगे चलेंगे। तर्जुमा अक्सर इसका होता है दिल, दिल के लिए इस्तेमाल होता है, कल्ब लफ्ज भी आता है दिल के लिए, कल्ब तो खाली एक ऑर्गन है, उस ऑर्गन की जो लेटेंट कैपेबिलिटी है या उसके उससे उसकी जो सलाहियत है वो फुआद है, उसमें अकल भी है और उसमें जज्बात भी है, दोनों चीजें मिले जुले हैं फुआद जो उसकी सलाहियत है कल्ब। आज अभी तक हमारे बायोलॉजिस्ट ये कहते हैं हयातियात के बाहर डॉक्टर ये कहते हैं कि कल्ब का कोई ताल्लुक नहीं सोचने समझने से या जज्बात से, वो तो सब दिमाग से होता है, ब्रेन से, कल्ब नहीं, हार्ट से नहीं होता। ये बात हमेशा से चली आ रही है तमाम दुनिया के इंसानों की जबान में, इसलिए चली आ रही है कि हर वही में ये बात आई
दुनिया में हजरत आदम से पहले इंसान से यहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक वही का सिलसिला जारेगा। इसलिए तमाम दुनिया में और दुनिया की हर जबान में चली आ रही कि दिल नहीं लग रहा, दिल चाह रहा है फला बात का, दिल अपना बड़ा रखो। तो डॉक्टर कहते हैं दिल बड़ा होना बीमारी, तो बड़ा एनलार्जमेंट ये नहीं है कि साइज में बड़ा, दिल में तंगी नहीं हो, ये बोली चली आ रही है हमेशा से और दुनिया की हर लैंग्वेज में कि दिल से ताल्लुक जोड़ा है। ये कहते हैं ये सिर्फ खून पंप करने का आला है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। सबसे पहले 4 साल पहले इशारे मिले कि नहीं इससे आगे भी है। दुनिया में वो लोग कुछ थोड़े से हैं, बहुत थोड़े से हैं जिनके हार्ट ट्रांसप्लांट हुए वो जिंदा है। गुर्दे बदले जाते हैं बड़ा खतरा होता है, लेकिन बहुत लोग हैं दुनिया के, बड़ी तादाद उनकी जिंदा है। आंखें बदली जाती है तो जिंदा रहते ही हैं जिनकी बदल दी जाती है, और ऑर्गन्स भी बदले जाते हैं। हार्ट ट्रांसप्लांट ये सबसे रिस्की ट्रांसप्लांट है आधा की तब्दीली के अंदर, इसमें कम लोग बचते हैं या बचने का यही कम लोगों पे जाता है, उसमें भी बहुत खतरा होता है। तो जितने लोग बचे दुनिया में बहुत खराब, थोड़े से दुनिया के अलग अलग हिस्सों में बिखरे हुए, एक दूसरे से कोई राबता नहीं। वो अपनी बात बात कहते तो डॉक्टर भगा देते कि कुछ नहीं तुम्हारा ख्याल है वह तुम्हारा। अब इंटरनेट का दौर आया तो उन सबका एक दूसरे से कांटेक्ट हो गया, एक दूसरे को सर्च किया और सब सबने एक दूसरे को ढूंढ लिया। तो उनकी आपस में एसोसिएशन मिली और उन्होंने अपनी अपनी ख्यालात और अपने हालात अपनी तकलीफें शेयर की। तो पहली मरतबा ये बात सामने आई कि वो जिस पर डॉक्टर बता देते थे कि ये कुछ नहीं तुम्हारा वहम है, ये सब में एक चीज कॉमन थी जिनके हार्ट ट्रांसप्लांट हुए थे, एक बात सब में मुश्तरक थी और वो ये कि उनकी शख्सियतें बदल गई थी सबकी। आम जिनकी बदली गई उनकी शख्सियत नहीं बदली, जिनके गुर्दे बदले गए उनकी शख्सियत नहीं बदली, जिनके हार्ट तब्दील किए गए उनकी शख्सियतें बदल गई, पर्सनैलिटी बदल गई, बेसिक ट्रेट्स बदल गए। बेसिक ट्रेट्स होते हैं जो इंसान में पैदाइश से डीएनए से आती है, वो चीजें जो पैदाइश से उसके अंदर होती है, किसी का मिजाज में जल्दबाजी है तो रहे कंट्रोल कर सकता है उसे अपने आप, बहुत प्रैक्टिस से कोशिश से कंट्रोल किए रहे चाहे सारी जिंदगी के अंदर रहे। किसी के मिजाज में ठहर ठहर कर कुछ करना है उसे कंट्रोल किया जा सकता है कि इतना ज्यादा तुम कॉशियस मत रहा करो, लेकिन वो रहेगी उसके अंदर। किसी को गुस्सा बिल्कुल नहीं आता, किसी को जल्दी आ जाता है, इसे कंट्रोल कर सकते हैं इन चीजों को, लेकिन रहेंगी अंदर। ये बेसिक ट्रेट्स, ये पर्सनालिटी का हिस्सा, शख्सियत का हिस्सा। तो ये बेसिक ट्रेट्स लोगों के बदल गए, शख्सियतें बदल गई जिनके हार्ट ट्रांसप्लांट। अभी उस पर और तहकीक नहीं हुई है, लेकिन ये ख्याल जाहिर किया गया कि शायद हार्ट में कुछ ऐसे सेल भी होते हैं, ये सेल सबसे छोटा जर्रा या कीट जिससे इंसान की बॉडी बनी और उसी में रिकॉर्ड होता है इंसान बाकी इंसान की तमाम चीजों का, उस सेल में डीएनए होता है। मगर शायद हार्ट में ऐसे सेल होते हैं जो मेमोरी रिटेन करते हैं, जो याददाश्त यानी इस इंसान का सारी शख्सियत क्या है उसको अपनी याददाश्त में बाकी रखते हैं। जब वो हार्ट दूसरे को दिया गया तो वो जो उनके पास रिकॉर्ड था वो उसने बाकी बॉडी को दे दिया और फिर वो इंसान वैसा हो गया। ये ख्याल जाहिर किया गया, ये भी फाइनल नहीं हुआ, लेकिन एक बात आगे कि होता है ऐसा। पहली मरतबा दिल खाली खून नहीं पंप करता, उसका ताल्लुक किसी और चीजों से भी। हम तो ऐसे ही पूछते हैं लोगों से और हम ही नहीं पूछते, फिर ये बात बहुत बड़ी तादाद में दूसरे और उलूम के माहिरीन ने भी पूछी कि ये क्या चीज है, ये अगर हर काम ब्रेन कर रहा है, दिमाग कर रहा है, तो ये क्या चीज है कि दिमाग ने फैसला किया कि नहीं फला काम नहीं करना चाहिए नुकसान होगा, लेकिन दिल नहीं मानता। अभी तो दिमाग ने तो कर दिया डिसीजन, दिल नहीं मानता, वहां दिल लाते हम बोली के अंदर, मन नहीं लग रहा, मन नहीं करता। अब हिंदी में एक लफ्ज है हृदय और
फिर यहां पे हृदय नहीं आता या मन आता है कि मन नहीं लगा उर्दू में, और नहीं लफ कल के साथ दिल के साथ अरबी में है फॉल। इन्होंने फिर जो स्कॉलर्स थे व्याकरण वाले तो नहीं, ये लोग तो बाकी दूसरे और बहुत से उर्दू के साइंटिस्ट, उन्होंने एक नया लफ वो एक लाए, एक है हार्ट एक है माइंड। तो माइंड ये नहीं, ये तो ब्रेन दिमाग माइंड, माइंड जिसमें किस जगह है इसे प्लेस नहीं किया गया, कहा दिमाग, लेकिन इसे उन्होंने मन नहीं होना इसे माइंड कहा। ये वो चीज है फुआर, कल की वो सलाहियत जो खून पंप करने वाली नहीं बल्कि जो सोचने समझने से ताल्लुक है और जिसका और जिसमें जज्बात नहीं, वो हिस्सा फुआर है, अकल का इस्तेमाल करना और उसमें जज्बात भी है। तो ये कहा कि ये है तुम्हारी तीन फैकल्टीज, प्राचीन ने बहुत सी जगह कहा कि हमने तुम्हें इंसान को याद किया उसे शुक्र अदा करना चाहिए, इनसे ये हिदायत का जरिया है। हाथ हिदायत का जरिया नहीं, हाथ अमल करते, पाँव हिदायत का जरिया नहीं, पाँव अमल करते, गुर्दा है मैदा है जिस्म के और बहुत से ऑर्गन है, लेकिन सुनकर इंसान हिदायत हासिल करता है, गाइडेंस लेता है, देखकर गाइडेंस लेता है, और देखने में भी लव नजर इस्तेमाल नहीं किया बसा, ये डीप गहराई अंदर देखना किसी चीज, ये सामने से देखना ही नजर आ रहा, ये बसर से लव बना है, उर्दू में बोलते हैं बसीरत, इधर ये फला आदमी की बसीरत बहुत गहराई तक अंदर तक देखता है बात को क्या होने वाला है, ये बसर लव दिया, ये सुनना सम और बसर और फुआद, ये तीनों वो है कि इनका सवाल किया जाए कि तुम्हें दी थी और तुमने इस्तेमाल नहीं किया, सही इस्तेमाल नहीं किया, जो सही इस्तेमाल नहीं करते उनके बारे में बड़ी सब बात कही थी रखना चाहिए। सूरह आराफ के अंदर कहा कि बलबर दराना ली जहन्नम कसीरन मिनल जिन्न वल इंस, हमने इंसानों और कुछ इनविजिबल बीइंग्स हैं जो नजर नहीं आते उनकी एक बड़ी तादाद को जहन्नम के लिए पैदा किया, लहुम कुलूबुन, इनसे कई तो बहुत तशरीहात इसकी हो चुकी कुरान के मुख्तलिफ मकामात से कि ये कहने का अंदाज है हमने पैदा किया जहन्नम के लिए का मतलब ये कि हमने जो कानून बनाया उसका मुताबिक फिर वो अपने अमाल के नतीजे में जहन्नम में जाएंगे, किस वजह से जाएंगे वो बताया, ये अमाल है वो लहुम कुलूबुन ला यफ़क़हून बिहा, उनके कुलूब हैं दिल हैं ला यफ़क़हून बिहा, उससे गौर व फिक्र का काम नहीं लेते तफक्कुर नहीं करते, वलहुम आयुन ला यबसुरून बिहा, आंखें हैं उनसे देखने का काम नहीं देखते, यबसुरून गहराई से देखने का, वलहुम आज़ानुन ला यस्मऊन बिहा, कान हैं उनसे सुनने का काम नहीं लेते, सुनते तो हैं देखते भी हैं लेकिन जो हिदायत वाला हिस्सा जो है वो गायब है उसमें गौर व फिक्र शामिल है, गौर व फिक्र नहीं करते, देखते नहीं आंखें सुनते नहीं कान में, वो लायका का नाम ये तो जानवरों की सिफत है, क्या लेकिन उससे भी बढ़कर जानवर तो कंडीशन होते हैं वहां उनको तो जैसे चिप रख दी गई उनको वही करना है, इसलिए उनके अपने इख्तियार नहीं होता है कर सके, उनसे भी बढ़कर बलुम अवल उनसे ज्यादा भटके हुए लायका उन वाफिल उनका ये जानना नहीं है, जो लोग गौर व फिक्र पे काम नहीं लेते बसारत नहीं इस्तेमाल करते और हिदायत की चीजों को सुनते नहीं है जहन्नमी लोग। ये तीन सलाहियत है इन समा व बसा व फआला कुल हिदायत का ताला अनु मसूला, तुम्हारे इन चीजों का इन तीन सलाहियतों का हिसाब लिया जाएगा, इसका ख्याल रखना। अगली आयत वला तमशी फिल अर्द मराहा इन्नका लन तबलुगल अर्द हलन तबलुगल जिबाल तूला, जमीन में अकड़कर मत चलना, कहा है और दूसरी जगहों पे भी सूरह लुक्मान में कहा, लेकिन जमीन में अकड़कर मत चलना, अकड़कर चलना जो है वो कोई मिजाज बदल जाएगा क्या, अकड़कर मत चलना मिजाज बदलता है, हैंडराइटिंग एक्सपर्ट्स होते हैं, हैंडराइटिंग एक्सपर्ट्स वो किसी की हैंडराइटिंग को देखकर कहते बताते कैरेक्टर कैसा है इसका, वो देखते हैं गोलाइयां इस्तेमाल कर रहा है ज्यादा या कोने ज्यादा या नोके ज्यादा है,
या चौकोरी से जाना, सीधा सीधा चल लिखा जाता है या तिरछा लिखा जाता है, ये सब चीजें इंसान के किसी कैरेक्टर को बताती है। ये खुद ब खुद हाथ वैसे चलने लगता है जैसा कैरेक्टर होता है, और अगर कोशिश करके उस कैरेक्टर पे अपनी चीजों को तब्दीली की जाए तो हैंडराइटिंग बदल जाती है। आपसे कहा गया कि अपनी सफ़े सीधी रखना नमाज में, नहीं तो तुम्हारे आपस में टेढ़ पैदा हो जाएगी, तुम्हारे दिलों में टेढ़ पैदा हो जाएगी। सफों में गैप, लोगों में सफ बनते वक्त आपस में गैप्स नहीं हो, नहीं तो दिलों में दूरियां पैदा हो जाएगी। असल बात जो है वो ये है कि दिलों में जब आपस में दूरियां होती है तब गैप्स होते हैं, उसका इजहार ऐसे होता है कि फासले हैं आपस में, और लोगों में जब डिसिप्लिन नहीं होता तो टेढ़े खड़े होते, जिनमें होता है वो टेढ़े खड़े नहीं होते, टेढ़ी सफ़े नहीं बनाते। तो कहा उससे ये तुम्हारा टेढ़ा होता है, तो इसे बाहर से अगर इन प्रैक्टिसेस को ठीक करो तो वो चीजें ठीक हो जाएंगी जिनकी वजह से तुम्हारे अंदर ये चीज नजर आ रही है। ये जाहिर हो रही है, इस जाहिर वाले हिस्से को कोशिश करके बैलेंस करके लगातार ठीक करो तो फिर मिजाज बदलेगा। ये मैंने बहुत मरतबा कहा है, इसे मैं फिर दोहरा रहा हूं। आप हिंदुओं के किसी प्रोग्राम में जाइए, आप किसी भी मजहब के किसी प्रोग्राम में जाइए, आप वहां चले जाइए, निरंकारी मिशन वालों के समागम में चले जाइए, सैकड़ों लोग हजारों लोगों के सबकी जूतियां तरतीब से सीधी रखी होंगी। आप ब्रह्मकुमारी वालों के चले जाइए, मुसलमानों के किसी प्रोग्राम में जाइए, दुनिया में चारों तरफ बिखरी होगी, उनके प्रोग्रामों में नहीं बिखरी होगी। ये इनकी जिंदगी में से डिसिप्लिन खत्म हो गया, ये उसे जाहिर करती है ये चीज। अगर करने लगे कोशिश करके तो फौरन नहीं होगा, बहुत वक्त लगेगा, लेकिन जिंदगी में डिसिप्लिन आएगा। ये चीजें उसका मदर होती है। हमारे यहाँ क्या होता है कि इज्तिमा है, बैठे सब लोग बैठ गए, उनका और करीब आइए, जरा सा सब फंस फंस के बैठ गए चारों तरफ, जिस तरह जहां चाहे बैठ गया। आप किसी भी गैर मुस्लिमों के प्रोग्राम में चले जाइए, आपको सारी रो तरतीब से मिलेंगी, बीच में गैप मिलेगा, ये गर्मी गुजरने की, इधर ये तरतीब पूरी होगी, अगली सफे में बैठना शुरू करेंगे। सफे बनाते हैं आप नमाज में, सफे बनाते हैं इबादत में, इसलिए हुक्म है वो, उसके बगैर सफे बनाते हैं, तरतीब से बैठेंगे, कतार से बैठेंगे, गैप्स कम ज्यादा नहीं होंगे, मिलकर बैठेंगे, खुल खुल कर नहीं बैठेंगे। हमें यहां कहना पड़ता है वहां पीछे क्यों बैठे, वहां क्यों बैठे, पीछे ये बीच की कुर्सियां क्यों खाली, उनकी नहीं होती खाली, वो जब आते ही नीचे भी बैठते हैं तो कोई खाली नहीं होती, तरतीब से अगर कुर्सियां नहीं पड़ी हो तो बिल्कुल इस जैसे यहां पर ये कुर्सियां पीछे इस शक्ल में बैठती, आप इनके किसी समागम में चले जाए और वहां कोई बैठकर करा नहीं रहा होगा, एक पूरी होगी, अगली बैठना स्टार्ट करेंगे, उससे अगली बैठना स्टार्ट करेंगे। ये जिंदगी में डिसिप्लिन है, वो डिसिप्लिन जाहिर होता है चीजों के अंदर। अगर हम ये करना शुरू करें ठीक तो फौरन नहीं होता, बड़ा वक्त लगता है, ये फिर मिजाज को बदलता है, ये उसको बदलता है, वापस मिजाज को बदलता है। इसलिए नमाज में चीजों की ट्रेनिंग की गई। कहा ये जो चाल है, चाल की अकड़, ये मिजाज का तकबर है, इसके ये मिजाज का तकबर है, इसलिए इसे ठीक करोगे तो वो अंदर की चीज ठीक होगी। ये अकड़ना तुम्हारा जाहिरी चीज को कहा, कितने बड़े हो जाओगे, तुम्हारी बड़ाई अल्लाह ने दूसरी चीजों में रखी, ये जाहिरी अकड़ में नहीं रखी, जाहिरी लंबाई में तो पहाड़ों तक थोड़ी पहुंच जाओगे। ये अकड़ कर चले, सीना तन कर चले, दो चीजें होती है, पांव ज्यादा धमक से बढ़ता है और लंबाई बढ़ जाती है, गर्दन जरा अकड़ा रहे, कितने लंबे हो जाओगे, पहाड़ों में थोड़ी पहुंचोगे, कितने पांव पटोगे, कितने धमक कर चलोगे, गली थोड़ी मार दोगे। अल्लाह ने ये तमाम चीजें बनाई है, फिजिकली तुमसे बहुत आगे है, कितनी कायनात के अंदर वो चीजें बनाई है, मादी तौर पर तुम तो कुछ भी नहीं, बहुत आगे हो मादी तौर पर, तुम्हारी आत्मा तो बड़ा ही इन सबके मुकाबले में कहीं और है। अंदर का जो मिजाज है उस पर तकब्बुर नहीं आएगा तो वो इंसान की बड़ाई है, वो इंसान का अपना था, और तकब्बुर आया तो गया। ये सबसे पहला तजुर्बा कराया था, सबसे पहला इंसान का एक्सपीरियंस था, जमीन पर आने से पहले कुछ ट्रेनिंग हुई थी। जब बड़े मनसब के लिए भेज जाता है तो पहले तरबियत होती है, डायरेक्ट अपॉइंटमेंट नहीं होता,
जब राशि का हो जाता है, एटीएम का नहीं होता डायरेक्ट फंड, पहले ट्रेडिंग होती है। ये ट्रेडिंग का हिस्सा था, इंसान को जमीन पर भेजने से पहले ट्रेडिंग थी, ये ट्रेडिंग का हिस्सा था कि जहां इबलीस और आदम वाला वाकया पेश आया, जो इल्म वाला था, लेकिन इल्म के साथ में जो बढ़ाई उसने बढ़ाई अल्लाह पर नहीं जताई थी, उसने अपने से छोटा दूसरे को समझा था उस पर जताई थी बढ़ाई। जब बहकाने की भी का इजाजत मांगी, खड़ा अल्लाह के साथ की बात करनी थी, आप इजाजत देंगे तो करूंगा, लेकिन इससे बड़ा किससे तुम्हें बढ़ाई थी, इसने हमेशा के लिए तबाह कर दिया। सारी अकड़ तुम्हारी चाल से भी जाहिर नहीं होनी चाहिए, अंदर मिजाज में उसकी इस्लाह होती, ये तकबर जो है यह नहीं आए। कुल दाले का कान है सही और अंदाबे का मकबूआ, और ये तमाम वो चीजें हैं, ये लफ्ज सही का जैसे बुराई इसके यहाँ पर माने हैं, ये मुकाबले में आता है कुरान के अंदर, मुकाबले में आता है हसना के, हसना हम तर्जुमा करते हैं अच्छाई, उसके मुकाबले में ये लोग आते हैं सही या बुराई। हसन आपको मैंने बताया, हसन अच्छाई के मानों में हम बोलने लगे, असल में वो है कि जो बिल्कुल हर तरीके से जैसा होना चाहिए वैसा है, वो दबाव है हर एक्सट्रीम से दूर, के प्रोफाइल या फातिमे से रंग ना बाहर निकला ना अंदर रह गया, दोनों में हुस्न खत्म, इतना जो इतनी मुतवाद जितनी मुतवादिन होगी चीज वो उतनी अच्छाई है हसना, और ये दूसरी चीज है, ये उसका उसके मुकाबले पर हजर आया कुरान में सही है। तो फिर इसका मतलब वो जहां पर हुस्न बाकी ना रहे या तवादुन बाकी नहीं रहे या संतुलन बाकी नहीं रहे वो बुराई। अमाल के अंदर जब जो जैसा होना चाहिए वैसा नहीं होगा उसे, तो वो बुराई हो जाएगी। ये तमाम वो चीजें हैं जिनके तवादुन बिगड़ा हुआ है, जिससे माशरे का तवादुन बिगड़ जाएगा, पीछे दिए चल जाएगी बात वहां से कि देखो एक अल्लाह के कवानीन को मानना, वालिदैन ने तुम्हें खड़ा किया था, अब वो उनको जरूरत है तो तुम्हें उनको सपोर्ट करना है, खड़ा करना है, मुसाफिर का भी खाली है, अपने और रिश्तेदारों मिस्किनों का तो रखना है, जो बाहर से तुम्हारी बस्ती में आया उसका भी ख्याल रखना है, तुम्हें जिना के करीब नहीं जाना, तुम्हें हाँ उनका ख्याल रखने में ये मत कर लेना, मैं दोहरा रहा हूँ खुलासा पिछला, ये बयान चला रहा है पीछे, खर्च तो करना इन सबके ऊपर जरूरत है, लेकिन फिर तवाजुन बाकी रखना, ऐसा खर्च नहीं हो कि तुम खुद मुहताज हो जाओ, ना हाथ रोकना ना सब लुटा देना, ये तवाजुन बैलेंस की जगह इसलिए सोसाइटी को एस्टेब्लिश करने वाली चीजें उनका तस्करा चल रहा है। और देखो बदकारी के करीब नहीं जाना, अपनी औलाद इसकी इसकी वजह से कि ये मुआशी मदानी होगी, अपनी औलाद का कत्ल मत करना और किसी का कत्ल मत करना, ये कत्ल बहुत बड़ा गुनाह है, कत्ल किसी का ना करना, ये पीछे से चला आ रहा है। और यतीम का ख्याल रखना, उसके माल को मत खा जाना, फिर उसके बाद ये चीजें आई आज के दर्स की, यहाँ खत्म होने जा रहा है ये बयान जो वहां से शुरू हुआ था, और जहां से शुरू हुआ था दोबारा फिर आखिर में वही बात कही इसके बाद, ये वो चीजें जो तुम्हारे बैलेंस बिगाड़ देती है, तुम्हारे रब के नजदीक बहुत नापसंदीदा है, और फिर आखिर में फिर जहां से शुरू हुई थी बात, ये बयान जहां से शुरू हुआ था, दाले का भी माँ पहले जब का मैंने भिक्मत वाला ताजल वाला ताजल मामला इलाह ना आखरा फतुल का फिर जहां ना मधुम मथुरा, तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारी तरफ ये वही की गई, उनमें से ये बातें थी हिकमत की बातें। तो हिकमत कुरान शरीफ ने बहुत सी जगह बताया, हिकमत हमने नाजिल की है, ये हिकमत की बातें हैं सीखने की, और हिकमत की एक डेफिनेशन मैंने बताई थी, यहाँ दावा का ट्रेनिंग कोर्स चल रहा था, इल्म का नॉलेज का सही इम्प्लीमेंटेशन जिससे लोगों को फायदा पहुंचे, बात उसकी गहराई भी यही है कि आगे उसका रिजल्ट और अंजाम बेहतर आए, अभी सामने से महसूस हो रहा है कि नहीं वो चीजें नहीं मालूम हो रही जो रिजल्ट या अंजाम की आनी है, वो निकल कर आएंगे बेटर बेहतर अंजाम की बात, वो चीजें हिकमत की ऐसे इम्प्लीमेंट किया जाए। तो तुम्हारे वक्त ने तुम्हारी तरफ ये बातें हिकमत की वही की, और आखिरी बात भी वही जो कहा था कि पता रब का इल्ला अल्लाह ताउदु इल्ला इल्ला, यहां से शुरू हुआ था ये बयान जो चला रहा है, माशरे को जो चीजें तबाह करने वाली है उसे पहली बात जो कही थी, फिर उसी से इस बयान को बंद किया, और फिर आगे दूसरी चीजें आई अल्लाह के साथ किसी और को इलाह मत बनाना। अब हम तो सिर्फ इतना तर्जुमा करते थे किसी और की पूजा मत करना, मूर्तियां मत पूजना,
ज्यादा दे के तबों को मत पूजना, किसी पीरों और बुजुर्गों को मत पूजना। इलाह लफ्ज पूज्य के लिए नहीं है, बहुत ही महदूद कर देते हैं। हमारे तो कलमे का मफहूम सबको यही रखा गया कि अल्लाह के सिवा कोई दूसरा जो है वो पूज्य नहीं। इलाह में बड़ा हैरत का मफहूम है, कुछ समझ में नहीं आता क्या क्या है, इसे समझा ही नहीं आ सकता। फिर बहुत चीजें, इलाह वो है जो जिसका आखिरी फैसला होगा, इलाह वो है जिसके मुकाबले में किसी और का हुक्म नहीं चलेगा, जिसके मुकाबले में किसी और का कानून नहीं चलेगा, जिसके आगे सरेंडर करना होगा और उसी के बंदे बनना होगा, ये भी उसके अंदर सब शामिल। अल्लाह के साथ फिर दूसरे कवानी नहीं चलेंगे, ये तुम्हें इसी ने बताया। खाली ये नहीं देखो उसको सेवा दूसरों को पूजना मत, ये जो चला रहा है माशरा तबाह हो जाएगा, ये कवानी बनाए, ये हिम्मत के बनाए, वही की गई तुम्हारे आगे, ये जो उसूल और कवानी है इनके साथ में फिर दूसरे मत मिला देना, वरना वो एक अल्लाह के साथ इलाह बना लो। जब जब आए तो फिर दोहराने की जरूरत पड़ती है, मैंने पहले भी एक्सप्लेन किया है कि कुरान शिर्क किन किन चीजों को कहता है। हम खाली थी कि कहती है शिर्क हो गया, जैसे कि अल्लाह के सिवा हमने दूसरे से मांगना शुरू कर दिया, ला युशरिक फी हुक्मिही अहदा, लफ्ज़ शिर्क आ गया है, वो शरीक नहीं करता अपने हुक्म देने के इख्तियार में, कानून बनाने के इख्तियार में अहदा किसी एक को। अब अगर दूसरों के कवानीन पर राजी है दिल से और खुशी से उसके कवानीन के साथ में मिला रहे और खुशी खुशी खुद भी कानून बनाने में शामिल हो रहे तो आगे की बात हो, खुशी खुशी अगर राजी है उसके ऊपर, उसको बदलने की कोशिश नहीं करते तभी शिर्क हो गया। अफवाइता माने तखदा इलाहु हवाहु, तुमने देखा उसने अपनी ख्वाहिशात को अपना इलाह बना रखा है, उसे देखा है। ये ला इलाहा इल्लल्लाह, एक अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं, तुमने उसे देखा कितने ख्वाहिशात को इलाह बना रखा है, तो दूसरा इलाह हो गया कुरान के अल्फाज, ला इलाहा इल्लल्लाह के खिलाफ हो गया। तो खाली सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह यानी इलाह लफ्ज़ के अर्थ में नहीं समझते और फिर हमारे कलमे का हिस्सा है, बहुत ही महदूद बड़ा सीमित तर्जुमा उसको लेकर चलते हैं और सबके दिनों में उठते रहता है। अब ये जो उसूल बताए हैं अल्लाह के सिवा किसी और को इलाह मत बनाना, इन दूसरों के बनाए हुए और कोई उसूलों को इनके साथ मत शामिल कर देना जो इनके खिलाफ हो, जो इनसे टकराते हो, वरना वो अल्लाह के सिवा दूसरा इलाह बनाना हो जाए। पतल काफी जानना मालूम मथुरा, नतीजा ये होगा कि जहरी लुखार होकर रह जाओगे जहन्नम तुम्हारी। ये जहां जहां जहन्नम आया सिर्फ आखिरत के लिए नहीं है, यहाँ दुनिया में दुनिया के लिए, ये माशरा तबाह हो जाएगा और जहन्नम बन जाएगा, और उसके अंदर उस जहन्नम के अंदर दुनिया मरामत करेगी फटकारे में और जहीर बनकर रहोगे, ये अपने लिए जहन्नम बना लोगे और इस दुनिया के बाद भी जहन्नम जहां जिल्लत और ख्वारी। अगर इस पर अमल नहीं किया और इन्हें नहीं माना तो ये तुम अपने हाथों से अपने आप को तबाह करो। हम आयत नंबर 39 तक पहुंचे, 39 तक, और फिर यहां से आगे फिर ये जो चल रहा था कि माशरे की सेहत के लिए, समाज स्वस्थ समाज के लिए किन किन चीजों की जरूरत है, ये बयान जो चल रहा था यहाँ पर, फिर अब यहाँ से दूसरी बात आगे शुरू हो रही। इंशाल्लाह जल्दी के लिए तो आयत नंबर 40 से आयत नंबर 42 आयत नंबर 43।